हेलो मैं पावरफुल क्रिएटर। चलो देखते हैं आपके पार्टनर के करंट फीलिंग्स क्या है, क्या एनर्जीज आती है लव के लिए। सो बेसिकली मस्कुलाइन एनर्जीज है, आपके पार्टनर सेपरेशन जोन ख़त्म कर रहे हैं। आप दोनों का रियूनियन होगा मार्च एंडिंग तक, आप दोनों का रिकन्सिलेशन है। इस बारे में वो सोचते हैं, आपको सरप्राइज देना चाहते हैं, बट वो कहीं ना कहीं डोमिनेटिंग भी होना चाहते हैं आपके लिए। कुछ रूल्स रेगुलेशंस वो आपको लगाएंगे। बी रेडी फॉर दैट। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू।